रुक जाओ भाई, प्लीज भाई बस कर दो यार, अब और नहीं होता भाई। यार इतने मेहनत से यार वीडियो बनाता हूँ, 4-5 घंटे लग जाते हैं यार एक एक वीडियो बनाने में। यार सब्सक्राइब नहीं कर सकते कोई दिक्कत नहीं भाई, कम से कम वीडियो को पूरा देख लो यार। यार अगर आप सपोर्ट नहीं कर सकते यार तो भी बता दो यार, मैं यूट्यूब ही छोड़ दूंगा यार। मेहनत कर कर के दिमाग खराब हो गया, पता नहीं यार क्या करूँ, एक भी वीडियो वायरल नहीं हो रहा भाई। ऐसा लग रहा है ना कि मुझे यूट्यूब पर काम ही नहीं करना चाहिए था, वेस्ट कर दिया यार 4-5 साल। यार मेरे वॉइस पे लाखों में व्यूज छाप रहे लोग यार, मेरे ही वीडियो पे व्यूज नहीं आ रहे।